सोनपुर प्रतापपुर उच्च प्राथमिक विद्यालय अनुष्ठित है नेचर कैंप। परिवेश सुरक्षा पर सचेतन हेले छात्र छात्री। प्रतापपुर उच्च प्राथमिक विद्यालय और बेसरकारी संस्था ग्रामथान मिलित आनुकूल्य एक दिनिया नेचर कैंप अनुष्ठित हो जाइछि। परिवेश सुरक्षा, जलवायु परिवर्तन और प्रकृति प्रति छात्र छात्री मध्य सचेतना सृष्टि उद्देश्य आयोजित यह कार्यक्रम में ग्रामथान सीईओ प्रताप कुमार प्रधान मुख्य अतिथि भाव जोगदे परिवेश सुरक्षा युवपीढ़ीर भूमिका संपर्क में आलोकपात करथिले। कार्यक्रम में ग्रामथान प्रोग्राम मैनेजर खीरेन्द्र रणा, अन्नाखेश और रश्मिता प्रधान विशिष्ट अतिथि भाव उपस्थित रही। विद्यालय प्रधान शिक्षयित्री संतोषिनी नंद सभापतित्व करने सहित स्वागत भाषण में प्रतापपुर विद्यालय चलित वर्ष आम राज्यर श्रेष्ठ एक क्लब भाव में पुरस्कृत होइथिबारु खुशी व्यक्त करथिले और श्रेष्ठ एक क्लब हिसाब से आमर कर्तव्य विषय सचेतन करथिले। स्कूल लीडर अनिता खेती, मानसी मेहेर, तरंगिणी जगदला और जयकृष्ण राउत, शिक्षक अक्षय कुमार जेना प्रमुख कार्यक्रम परिचालन में सहयोग करथिले एवं शिक्षक गोपीश पंडा कार्यक्रम संयोजना करथिले। नेचर कैंप रे जलवायु परिवर्तन और तापमात्रा वृद्धिर कारण, दूषित और सुरक्षित परिवेश, भूतल जलस्तर ह्रासर कारण एवं अंशुघातरू सुरक्षा आदि विषय को एक्टिविटी माध्यम छात्र छात्री को सचेतन कराइथिले। एही अवसर में स्वेच्छासेवी शिक्षक अमन महापात्र लिखित और निर्देशित पथप्रांत नाटक गछ और काठुरिया परिवेशित होइतिला। यह छात्र छात्री माने गछटीए मो गछटीए नृत्य एवं मो काहेकि जीवी गंगा गीत परिवेषण करी उपस्थित दर्शकों प्रशंसा साउटिथिले। विद्यालय छात्री श्रद्धा कठार जन्मदिन पालन अवसर में वृक्षारोपण करा जिबा सहित तांको यार जत्न नेबाको दायित्व प्रदान करा जायतिला। विद्यालय समस्त छात्र छात्री उत्साहर सहित कैंप रे अंशग्रहण करथिले। शेष में एसएमसी सभापति लक्ष्मण मिहिर धन्यवाद अर्पण करथिले। परिवेश सुरक्षा प्रति छात्र छात्री आग्रह और सचेतनता वृद्धि में नेचर कैंप सहायक हेबा बोली अतिथि माने मत प्रकाश करथिले। ब्यूरो रिपोर्ट, तनुषान टीवी।